उत्तर प्रदेश की लखनऊ पुलिस ने अपराधियों की धरपकड़ के लिए डिजिटल तरीका अपनाया है। अब यूपी पुलिस की 100 नंबर की गाड़ियों में रात में गश्त के दौरान जागते रहो का सायरन बजेगा। यह अभियान हजरतगंज सीओ अभय मिश्रा के नेतृत्व में चलाया जा रहा है और अभी इसे ट्रायल के तौर पर सिर्फ हजरतगंज क्षेत्र में लागू किया गया है, लेकिन इसके सफल होने पर पूरे शहर में इसे लागू किया जाएगा। इस मामले में डीजीपी ओपी सिंह का कहना है कि अभी तक रात में गश्त के दौरान चौकीदार जागते रहो जैसे स्लोगनों से लोगों को सुरक्षा का एहसास दिलाते थे। इसी कड़ी में नए सायरन की पहल यूपी पुलिस की अपराध नियंत्रण करने की एक योजना है। साथ ही उन्होंने कहा कि ट्रायल के रूप में हजरतगंज सर्किल की सभी गाड़ियों पर जागते रहो के सायरन लगाए गए हैं और लखनऊ पुलिस ने पायलट के तौर पर इस प्रोजेक्ट को शुरू किया है और इस सायरन के जरिए क्षेत्र में लोगों को जागरूक किया जा रहा है। अगर आप हमारी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज punjabkesari.com को लाइक करें और अगर आप हमारी ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल punjabkesari.com को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि पल पल की खबरों के अपडेट्स आपको मिलते रहें। अभिषेक माथुर, पंजाब केसरी, दिल्ली।